हाय फ्रेंड्स, मैं संदीप और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जीटी बड़ी। दोस्तों आज हम किसी गैजेट का वीडियो नहीं लेके आए हैं। आज हम लेके आए हैं इसकी अनबॉक्सिंग नहीं, अनवेलप करेंगे इसको। ये मैंने प्रोडक्ट मंगाया है चाइना से और ये जो है ये कल ही मेरे पास यहाँ पे पहुँचा है। 9 तारीख को ये डिस्पैच हुआ था। ऑलमोस्ट 15 से 20 दिन लग जाता है पहुँचने के लिए। और इसको हम खोल देते हैं यहाँ पे। इसमें ये है और ये जो है इसमें ये है 4 GB की 2R×8 PCI 2R×8 PC2 6400S 4 GB की रैम, जो कि हम फिट करेंगे इस पुराने हाथी के अंदर। ये है मेरा डेल मोस्ट्रो 1520। काफ़ी दिन से चल रहा था कि इसकी अपग्रेडेशन करी जाए, तो अब जाके मौका लगा है। इसको मंगाया गया है चाइना से। मेरे को ये पड़ी है कुछ ऑलमोस्ट 5500 के आसपास। इंडिया में इसकी कॉस्ट अमेजोन से पड़ रही है कुछ 7,500 8,000 के आसपास, तो ऑलमोस्ट 10,000 का प्रॉफिट है। और ये है सैमसंग की मेड इन कोरिया। तो चलिए करते हैं आज पोस्टमार्टम अपने लैपटॉप का और उसको अपग्रेड करेंगे। यहाँ पे देखते हैं किस तरीके से लैपटॉप की रैम को अपग्रेड किया जाता है। मैं अभी इसमें 2 GB की यूज़ कर रहा हूँ। एक सैमसंग, एक हाइनिक्स, जो कि साथ में आई थी। सैमसंग मैंने बाद में लगाई थी, बट जो है वो प्रॉपर काम नहीं कर रही है, क्योंकि एडोब प्रीमियर को चलाने के लिए चाहिए मिनिमम 8 GB और वो कर जाता है हैंग और मज़ा नहीं आता है अपना करने में। तो अब करेंगे इसकी साथ में, यहाँ पे इसको लगाएंगे नए वाले के साथ में 4 GB के साथ में करेंगे अपडेट। ठीक है जी, चलो फिर करा जाए इसका पोस्टमार्टम। सेट हो गया तो ये हमने खोला इसका पहला नट, ये खोला इसका दूसरा नट। आई होप कि इसको चेंज करने के बाद इसकी स्पीड थोड़ी बढ़नी चाहिए। तो यहाँ से थोड़ा सा ऊपर उठाएंगे तो ये निकल जाएगा। एंड देन प्यार से निकाला, खुल गया। ये हैं वो दोनों रैम जो चेंज करनी है। बड़ा आसान प्रोसीजर है। किया, जस्ट पकड़ा, निकाला, साइड पे रखा, खींचा, निकाला, साइड पे रखा। अब अपनी खोली नए वाली रैम, ये हैं दोनों नए वाली रैम जो कि हम रिप्लेस करेंगे इसके साथ में। ठीक है, तो इसको जस्ट यहाँ पे ऑलमोस्ट 45 डिग्री पे एंगल करके अंदर पुश करना है और अच्छे से पुश करके इसको यहाँ पे नीचे दबा देना, फिट। और इसको भी यहाँ पे ऐसे ही लगाना है। ध्यान रखें कि ये वाला जो कट है, ये यहाँ पे भी एक कट है, इसके साथ मैच करें इसको। और इसको भी 45 डिग्री के एंगल पे यहाँ पे करें और इसको आप दबा दें। आप देखिए दोनों फिट हो गई हैं। अभी ये हो गया पोर्शन इसका कंप्लीट। दोबारा से फ्लैप लगा देंगे इसका और इसको जो है यहाँ पे अच्छे से करके इसके बंद हो गए। और ये लगाया इसका एक नट। अभी इस लैपटॉप का जो है वो अपग्रेडेशन चल रहा है। इसमें बहुत कुछ करना बाकी है। अभी इसमें हम बाद में SSD भी यूज़ करेंगे और उसको भी रखेंगे। तो जो पुरानी रैम हैं आपकी, उनको आप संभाल के रखिए। कभी ना कभी किसी न किसी को भी ज़रूरत पड़ी जाती है, तो काम आ जाती है।
वापस जिस डब्बे से आपने निकाला था उसी डब्बे में इनको पैक करके रख दीजिए। ये हो गई है पैक। अभी हम करेंगे इसको यहाँ पे चेक। तो अभी आप देख रहे होंगे ये वाला जो पोर्शन आपको दिख रहा है, इसका जो है ये कीबोर्ड जो है वो मेरे बेटे ने तोड़ दिया था। इसका कीबोर्ड भी अभी इन ट्रांजिट है, वो भी मैंने चाइना से मंगाया है, क्योंकि इंडिया में जो मिल रहा था कीबोर्ड वो ओरिजिनल कीबोर्ड नहीं था। वो एक यहाँ पे जो एक्स्ट्रा की उसमें दी हुई थी जो कि टाइपिंग करते वक्त प्रॉब्लम कर रही थी। इसलिए अभी मैं एक्सटर्नल कीबोर्ड के साथ में काम चला रहा हूँ और मैंने वो कीबोर्ड निकाल के फेंक दिया, तो काफ़ी सारी कीज़ मेरे बेटे ने निकाल दी थी वहाँ पे। और अभी रैम अपग्रेड हो गया है, कीबोर्ड नेक्स्ट वीक तक अपग्रेड हो जाएगा और उसके बाद ये लैपटॉप जो है ये आधा से ज़्यादा काम के लायक हो जाएगा। और इसमें भी मुझे SSD डालनी है, तो सोच रहा हूँ कि 500 GB की डालूँ और या तो 250 GB की। तो वो SSD डालूँगा इसमें सैमसंग की। तो चलिए देखते हैं अब इसकी रैम 8 GB वहाँ पे दिखाता है कि नहीं दिखाता है। अब हम करते हैं इसको बूटिंग यहाँ पे। तो ये हो रहा है बूट। थोड़ी स्पीड तो बड़ी हुई सी लग रही है, क्योंकि अभी मुझे इसमें एक काम और करना है। मुझे इसके जो पार्टीशन है रैम के, सॉरी हार्ड डिस्क के जो पार्टीशन है उसको भी चेंज करना है। तो ओ 54 सेकंड्स के आसपास ये जो है ये बूट होके सामने आ गया है। अभी भी थोड़ा स्लो है, तो नॉट बैड, ठीक है। तो ये है। अभी हम आते हैं यहाँ कंट्रोल पैनल में, जस्ट फॉर चेकिंग कि ये 8 GB हुआ है कि नहीं हुआ है। अरे कंट्रोल पैनल कहाँ गया? ये रहा। तो ये खुल गया है कंट्रोल पैनल। यहाँ पे जाएंगे सिस्टम एंड सिक्योरिटीज़ में, उसके बाद यहाँ पे जाएंगे हम सिस्टम्स में। और हम यहाँ सिस्टम में जाएंगे तो यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे आपको पूरा जो है वो मिल जाएगा। एंड यहाँ पे देखिए आप 8 GB यहाँ पे लिखा हुआ है। ये क्या लिखा हुआ है यहाँ पे कि ड्यूल कोर CPU PADA 2 GHz to 2.4 GHz 64 बिट्स ऑपरेटिंग सिस्टम है इसमें। डेस्कटॉप ये तो हम कर रहे हैं अभी विंडोज 10 इसमें यूज़, और प्रीमियर प्रो भी मैं यूज़ कर रहा हूँ। हो सकता है अभी मुझे सीखनी भी है, उतनी ज़्यादा मुझे आती नहीं है प्रीमियर प्रो, तो काफ़ी कुछ अभी सीखने के लिए बाकी है इसके अंदर। तो देखेंगे कि कोशिश करके कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो है वो सी का जो पार्टीशन है वो काफ़ी ऑलमोस्ट फुल है, रेड हो चुका है। मुझे जो है इसका पार्टीशन थोड़ा बढ़ाना है, बिकॉज नीचे काफ़ी जगह खाली पड़ी हुई है, तो उसको निकाल के यहाँ से लेके आना है और इसमें यहाँ पे घुसेड़ना है उसको। तो उसको जब हम यहाँ पे घुसेड़ देंगे तो ये जो लाल बाउजी हैं ये थोड़े नीले हो जाएंगे। हाय गाइस, तो ये था आज का वीडियो। आई होप कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, और सब्सक्राइब के साथ में बेल की घंटी को जरूर दबाइए ताकि मेरे आने वाले वीडियोस आप तक जल्दी पहुंचते रहें। थैंक यू, थैंक्स अ लॉट, बाय बाय।